भेरा में मानसून की बारिश ने जल थल एक कर दिया, गलियां बाजार नदी नालों का मंजर करने लगी। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे नवीद जावेद से। जी नवीद। जी बिल्कुल, तहसील भेरा में मानसून की पहली बारिश ने जल थल एक कर दिया, गली बाजार नदी नालों का मंजर पेश करने लगे। गुज़िश्ता कई रोज़ से गर्मी की शिद्दत में इजाफे के बाद आज होने वाली बारिश से शहरियों ने सुख का सांस लिया है। मौसम खुशगवार हो गया। गुज़िश्ता कई रोज़ से तहसील भेरा में बारिश की पेशगोई की जा रही थी, मगर बादल बिन बरसात के ही चले जाते थे, लेकिन आज होने वाली बारिश से शहरियों के चेहरे खुल उठे हैं। मौसम मज़ीद खुशगवार हो गया और गर्मी के सताए शहरियों ने सुख का सांस लिया है। शहर और गिरदुनवा में होने वाली मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके देर आब आ गए, तो दूसरी जानिब मंचलों और बच्चों ने खूब मज़े लेते हुए बारिश में नहाकर मौसम को एंजॉय किया है। गर्मी का जोर टूटने और मौसम खुशगवार होने से हर कुछ खुश दिखाई दे रहा है। ज़मींदार हजरात भी इस अब्र रहमत पर खुदा के हजूर जी शुक्रगुजार नवीद हैं। जावेद, बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। फोर्ट अब्बास में